जय मां जगदी की दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। मैं हूं आपकी पहाड़ों की लाडली लक्ष्मी। तो कैसे हैं दोस्तों आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आपकी दुआओं से, मां जगदी की कृपा से मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और दोस्तों, आज के दिन की साथ साथ आज की ब्लॉगिंग की भी शुरुआत हो रही है। और आज की ब्लॉगिंग की शुरुआत हो रही है मेरे घर से और शाम के 5:30 बजे से। मैं रहती हूँ उत्तराखंड के खूबसूरत ऋषिकेश में। हमारे ऋषिकेश को ऋषि मुनियों की तपोभूमि भी कहा जाता है और यहाँ योगा सिटी के नाम से भी ऋषिकेश को जाना जाता है। तो दोस्तों, आज बहुत ही अच्छी बारिश हुई है ऋषिकेश में, जिसकी वजह से मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है, थोड़ा ठंडा हो गया है। और दूसरी बात, यहाँ आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक है ऋषिकेश में। जैसी गर्मियाँ शुरू हो जाती हैं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आता है। तो चलिए दोस्तों, बाहर का आपको मौसम दिखाती हूँ और साथ में दुकान जाने का टाइम हो गया है, तो दुकान भी चलते हैं। तो आज का मौसम देखिए दोस्तों, काफ़ी सुहाना है और बादल भी छाए हुए हैं। धूप बिल्कुल हल्की हल्की है। शाम के 5 बजे का मौसम है, ये 5:30 बजे का। और ये देखिए, यहाँ पे कल बिल्कुल ये जो फूल वगैरह, ये घास वगैरह मुरझा गई थी, तो आज अच्छी खासी बारिश हुई है। तो ये सारे फिर से पौधे और ये सब चीज़ें हरे भरे हो चुके हैं, ये देखिए। तो ये होता है भाई बारिश न होने से और थोड़ा सी बारिश होने से। पानी तो यहाँ पे ऊपर से बहुत डाल रहे थे, लेकिन बारिश होने से एकदम से नज़ारा ही चेंज हो गया है। और ये देखिए, यहाँ पे भिंडियाँ भी लगने शुरू हो गई हैं, जो कि काफ़ी सुंदर लग रही हैं। मैं आ चुकी हूँ फाइनली अपनी दुकान में। और जैसे मैं दुकान में पहुँची ना, वैसे ही मुझे नीचे से जिया जी का फ़ोन आता है कि भाई तेरी दुकान के चक्कर मार रहे हैं कस्टमर, तो दुकान क्यों नहीं जा रही है। कि जैसे मैं दुकान में पहुँची वैसे यहाँ पे कस्टमर आ रखे थे और उसके बाद कुछ और भी आ गए, तो उनका नाप वाप लिया, सूट साट लिए उनके। और फिर देखिए, लगी हूँ यहाँ पे कंटिन्यू कटिंग करने पे। तो आज सोच रही हूँ कि फटाफट कुछ कपड़े काट के रख देती हूँ, तो 2-4 दिन फिर सीधा सिलने का ही काम रहेगा। और आजकल भीड़ भाड़ भी बहुत कम है ढालवाला में। ये देखिए, हाय हाय गुन्नू, तूने मेरे चैनल सब्सक्राइब भी कर रखा है? तूने मेरे चैनल सब्सक्राइब भी कर रखा है? ये देखिए, ये देखिए, ये है। जल्दी कर, चल ला फोन, जबरदस्ती कर फटाफट। तो ये है मेरे कस्टमर। ऐसे ऐसे कस्टमर है मेरे जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं कर रखा। पहाड़ों की लाडली, पहाड़ों की लाडली। चल कर दियो, नहीं तो मार खाएगी। तो भाई अभी स्टार्टिंग में ज़बरदस्ती लोगों से चैनल सब्सक्राइब करवाना पड़ रहा है मुझे। हाय राम, यहाँ से मैं ज़बरदस्ती उनसे सब्सक्राइब करवा देती हूँ, घर जाके वो शायद अनसब्सक्राइब कर देते हैं। चलो कोई बात नहीं, कभी ना कभी तो मेरी मेहनत रंग लाएगी दोस्तों। कोई बात नहीं, लगे रहेंगे हम भी कंटिन्यू कंटेंट बनाने पे। तो चलो ठीक है, थोड़ी देर में मिलती हूँ आप लोगों को। तब तक यहाँ फटाफट इन कटिंग को कर लेती हूँ। दोस्तों, मैं दुकान से घर आ चुकी हूँ और दूध भी ला गई थी और मैंने फाइनली नहा धो गई हूँ, क्योंकि ऋषिकेश में हालांकि सुबह बारिश तो हुई, लेकिन पता क्या है, गर्मी तो अभी भी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो मैं पहले दुकान से आने के बाद सीधे नहाई धोई, दिया बत्ती करी। और आज ना मैंने गलती से नल खुला छोड़ दिया था, तो यहाँ पूरे रूम में ना पानी भर गया था। पहले सबसे पहले आते ही यहाँ का पानी साफ़ किया और उसके बाद बनाया है मैंने सब्ज़ी। तो मैंने आज कद्दू की सब्ज़ी बनाई है, क्योंकि परसों का ना, कल का ना कद्दू बचा हुआ था और ये दूध भी गर्म हो गया है। और यहाँ पे रोटी भी मैंने बना दी है। तो अभी दिखाती हूँ मैं आपको मेरा अक्कू बेबी क्या कर रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, ये है मेरा अक्कू बेबी। अक्षु, प्रणाम कर दो जरा सबको। आपको क्या चाहिए? क्या चाहिए? किसको बोलते हैं कोल्ड-ड्रिंक? हैं? मुझे नहीं पता।
ये देखिए, ये यहाँ पे टीवी देख रहा है। तो ये कोल्ड ड्रिंक, दरअसल में कोल्ड ड्रिंक के लिए बोल रहा है, तो वो कोल्ड ड्रिंक नहीं जानता ना बोल के, इसलिए कोल्ड ड्रिंक बोल रहा है। अगू आप सब्जी रोटी खाओगे? क्या खाओगे? अच्छा, मैं ब्लॉग बना रही हूँ, मैं मामा को बता दूंगी। सब्जी रोटी खाओगे ना? मैं मामा को बता दूंगी। ब्लॉग देखेगा मामा भी। इसको ना सब्जी से सख्त नफरत है, सब्जी रोटी तो ये खाता नहीं है, इसलिए ऐसे डरा डरा के खिलाना पड़ता है इसको सब्जी रोटी। तो चलो खिलाऊंगी तो मैं इसको सब्जी रोटी ही। तो चलिए दोस्तों, आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो। प्लीज़ अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और अपना प्यार और सपोर्ट मेरे पे बनाए रखना। हाँ, आजकल मैं अभी वैसे नॉर्मली डेली ब्लॉगिंग कर रही हूँ, लेकिन बहुत जल्दी कुछ पहाड़ों की स्पेशल ब्लॉगिंग करूँगी। देखती हूँ यार, जैसे ही टाइम मिलेगा तो चलेंगे पहाड़ में। तो ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय। माँ जगदी आप सब पे अपनी कृपा बनाए रखिए।